दोस्तों, 99% लोगों को इस ड्रिंक के बारे में नहीं पता है। इस ड्रिंक को पीने से छाती में जमा बलगम, सूखी खांसी, गले में दर्द सिर्फ एक दिन में खत्म हो जाएगा। इसके लिए सबसे पहले थोड़ी सी अदरक लेना, फिर एक टुकड़ा दालचीनी, एक इलायची, 3 से 4 लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च डालकर अच्छे से मिक्स करके पेस्ट बना लेना है। फिर पानी में थोड़ी हल्दी डालना है और एक टुकड़ा गुड़ लेना है और जो मिक्स करके पेस्ट बनाया था वो डालकर थोड़ी देर उबाल लें। फिर उसको अच्छे से छान कर सुबह शाम पिए। सिर्फ 2 दिन के अंदर आपको फायदा दिखेगा। ये वीडियो अपने दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको ऐसी ही जानकारी मिलती रहे।